नमस्कार दोस्तों, नेचुरल एवन चैनल में आपका स्वागत है। मैं डॉक्टर एच एस मीना और आज मैं देसी प्रोडक्ट बाबा के स्वदेशी प्रोडक्ट के बारे में बात करूंगा। बाबा के भंडारे में से कुछ मैं काफ़ी प्रभावशाली प्रोडक्ट लेके आ रहा हूं और काफ़ी अच्छे उनके रिजल्ट है। और बाबा के प्रोडक्ट है तो इसका मतलब है मजाक के अंदाज में बात करनी चाहिए, क्योंकि बाबा ने मजाक के अंदाज में ही आयुर्वेद को बहुत आगे तक पहुंचा दिया है। आयुर्वेद की स्थिति थोड़ी खराब थी, लेकिन बाबा ने अपने मजाकिया अंदाज में मजाक मजाक में ही आयुर्वेद के लिए बहुत कुछ कर दिया है। और आज और बाबा की आप आदत जानते हो, दूसरों की टांग खिंचाई करते हैं और बाबा की भी हम सब टांग खिंचाई करते हैं और बाबा को भी इसमें बहुत मजा आता है। तो हम टांग खिंचाई के साथ साथ में ही इस वीडियो को आगे बढ़ाएंगे, लेकिन हम बाबा की टांग खिंचाई करेंगे बाबा के प्रोडक्टों की नहीं, क्योंकि जो मैं प्रोडक्ट बताऊंगा वो काफी अच्छे हैं, काफी अच्छे उनके रिजल्ट है। काफी पेशेंट को मैंने देखा है और उन्हें भी जिन डॉक्टरों ने दिया है उनको भी काफी अच्छे इसके रिजल्ट मिले हैं। तो मैं उन प्रोडक्ट के बारे में बताऊंगा। अभी तक मैंने कोई भी फेस वॉश का वीडियो नहीं बनाया है, आयुर्वेद का हो होम्योपैथिक का हो, मैंने किसी भी फेस वॉश का वीडियो नहीं बनाया है, क्योंकि मुझे अभी तक कोई फेस वॉश ऐसा लगा ही नहीं जिसके बारे में मुझे ये कि मेरे को वीडियो बनाना चाहिए नहीं बनाना चाहिए। लेकिन आज मैं जिस फेस वॉश का वीडियो बनाऊंगा वो बाबा का फेस वॉश है, पतंजलि का देसी फेस वॉश, जो आपके चेहरे पे ला देगा क्रांति। आपने दांतों में लगाई हो दंत क्रांति, नहीं आई हो आपके दांतों में क्रांति, तो इस फेस वॉश को लगाओगे तो आपके चेहरे पे जरूर आएगी क्रांति। उस फेस वॉश का नाम है सौंदर्य फेस वॉश। ये देखिए, काफी अच्छे इसके रिजल्ट है। मात्र 60 रुपए का है, इससे कम रेट में आपको इससे अच्छा ना तो फेस वॉश मिलेगा। आप ये लगाओगे तो आपके चेहरे पे आ जाएगी क्रांति। कई पेशेंटों ने कहा है कि हमारे दांतों में नहीं आई क्रांति, कई पेशेंटों ने कहा है कि हमारे दांतों में आ रही है क्रांति, लेकिन जिनके दांतों में नहीं आई क्रांति वो है बाबा से थोड़े नाराज। तो उन्हें खुश करने के लिए मैं ये प्रोडक्ट बता रहा हूँ। आप ये प्रोडक्ट लगा लेके देखिए, आपके चेहरे पे लगाओगे तो आ जाएगी क्रांति, वापिस आप बाबा से हो जाओगे खुश। तो ये वाला फेस वॉश लगाइए, सौंदर्य फेस वॉश, आपके चेहरे पे आ जाएगी क्रांति। अब बाबा का देसी प्रोडक्ट है, हर चीज बाबा देसी अंदाज में करते हैं। स्वदेशी स्वदेशी स्वदेशी। अब ये स्वदेशी प्रोडक्ट है बाबा का। अब ये विदेशी पैकिंग है, लेकिन इसकी जो पैकिंग है वो विदेशी है, इसको बनाने का जो तरीका है वो भी पूरा विदेशी है, लेकिन इसके अंदर बाबा ने जो डाल रखा है वो देसी चीजें डाल रखी है। क्या क्या है बाबा ने इसके अंदर मिला रखा है वो मैं आपको बता देता हूँ। बाबा ने इसके अंदर नीम, तुलसी और घृत कुमारी, वैसे तो 4 चीजें डाल रखी है, लेकिन मैंने 3 चीजों का नाम बताया है, नीम, तुलसी और घृत कुमारी। चौथी चीज का मैं नाम बताऊंगा, आप थोड़े सोचोगे, थोड़ा आपको भी अजीब लगेगा। ऑरेंज पिल, ऑरेंज, ये देखो बाबा, बाबा स्वदेशी चीज देसी चीज में ऑरेंज लिख दिए। अब बताओ, यहाँ नारंगी लिख देते तो क्या जाता बाबा का? बाबा को यहाँ लिखना चाहिए था नारंगी। तो बाबा को बताओ कि इसको हटाओ और यहाँ पे ऑरेंज की जगह लिख दो नारंगी, क्योंकि देसी चीज है हमारी। विदेशी कंपनियों के चौके छक्के परखच्चे आप उड़ाने पे तुले हुए हो, और ये उड़ा भी देगा, लेकिन यहाँ पे क्या नारंगी लिख दे तो मजा आ जाता। इतना अच्छा प्रोडक्ट है, चेहरे पे लगाओ, लाओ क्रांति। अब दूसरा जो फेस वॉश है वो भी बाबा का है, ये देखो, ये है रोज फेस वॉश। इसके रिजल्ट है वो भी काफी अच्छे हैं, लेकिन इन दोनों फेस वॉश में मैं बता दूं, नंबर 1 ये वाला है सौंदर्य फेस वॉश, सेकंड नंबर पे ये वाला फेस वॉश है। लेकिन ये फेस वॉश किसे लगाना चाहिए? जो चाहते हैं अपने चेहरे पे गुलाब जैसी खुशबू आए, तो वो लगाए रोज फेस वॉश। अब इसमें भी बाबा ने बहुत बड़ी गड़बड़ कर दी, ये देखो बड़े बड़े अक्षरों में हिंदी में लिख दिया रोज। अब यहाँ गुलाब लिख दे तो क्या जाता बाबा का? देसी फेस वॉश है हमारा। ये देखो, ये देखो, अब यहाँ पे गुलाब लिख देते बाबा। इसके अंदर बाबा ने क्या क्या मिलाया है उसके बारे में आपको बता देता हूँ। बाबा ने इसके अंदर मिलाया गुलाब, घृत कुमारी और नीम। इसको लगाने से आपके चेहरे पे चमक आ जाएगी, चमक जाएगा, गुलाब गुलाब जैसा आपका चेहरा कर देगा ये आपके को। और जब आपकी खूबसूरत चेहरे पे तो छेड़छाड़ करने के लिए कई बार फोड़े, फुंसी, एक्ने, पिंपल्स, जो भी अंग्रेजी हिंदी में आप बोलते हो, वो आके शरारती तत्व होते हैं चेहरे पे जो आ जाते हैं, फोड़े फुंसी, और आके परेशान करते हैं, उनको रोकने के लिए बाबा ने इसके अंदर डाला है नीम। तो आप घबराए मत, छेड़छाड़ को रोकने के लिए, चेहरे पे जो फुंसी आती है, चेहरे से छेड़छाड़ कर रहे हैं, चेहरे को खराब करने की कोशिश कर रहे हैं, उनके लिए, छेड़छाड़ रोकने के लिए बाबा ने डाल दिया इसके अंदर नीम। घबराने की जरूरत नहीं है, खूब लगाओ, आराम से रगड़ रगड़ के लगाओ अपने चेहरे पे, चमका देगा चेहरे को। दोनों फेस वॉश है, जो भी आपको लेना है वो लो। नंबर 1 ये वाला है, सेकंड नंबर पे ये है। मुझे लगता है, मैंने पेशेंट को दिया है, मुझे अच्छा लगा, इसलिए मैंने इन फेस वॉश के बारे में बताया। हजारों फेस वॉश आते हैं, वीडियो बनाने लग जाऊंगा लाखों का बना दूंगा, क्योंकि मैं वीडियो दवा बताने के लिए बनाता हूँ।
वीडियो बनाने के लिए मैं दवा नहीं बताता। बहुत से पेशेंट मैसेज करते हैं आप बहुत कम वीडियो बनाते हो। उसका कारण भी ये, मुझे जो चीज़ अच्छी लगती है, सही लगती है, जो इफेक्टिव दवाइयाँ होती है उसी के बारे में बात करता हूँ। ऐसे तो हर कंपनी ने अपना भंडारा लगा रखा है, सबके बारे में बताऊंगा कितने वीडियो बन जाएंगे, पैसे की भी कमाई हो जाए, लेकिन कोई मतलब नहीं है उन चीज़ों का। मुझे जो अच्छा लगेगा मैं उसी के बारे में बात करूंगा। एक और प्रोडक्ट है बाबा का, आप जाओ मत अभी, वीडियो पूरा देखना। एक और भी प्रोडक्ट है, वो भी काफ़ी अच्छा है, वो भी काफ़ी क्रांतिकारी प्रोडक्ट है। कौन सा प्रोडक्ट है उसके बारे में आपको बता देता हूँ। फेस वॉश आप समझ ही गए ना, सौंदर्य फेस वॉश आप लिया ना, आपको आप चाहते हो वापस आपके कहीं ना कहीं तो क्रांति है, कहीं तो लाओ क्रांति बाबा के प्रोडक्ट से, तो इनको लगाओ फिर तो आ जाएगी क्रांति। दांतों पे खूब रगड़ लिया आपने दंत क्रांति, उसके बाद भी आपके दांतों में अगर नहीं आई हो क्रांति, जेब में 15 लाख की अगर आपके नहीं आई क्रांति, तो आप ये वाले फेस वॉश लगाएं और चेहरे पे लाएं जरूर क्रांति, आपके चेहरे पे आएगी जरूर क्रांति। और मैं आपको ये बात बता देता हूँ, पूरे वीडियो के अंदर कहीं पे भी आंख नहीं मारूंगा। आपको ऐसे लगता हो कि आंख मार देगा लास्ट में, ऐसा कुछ भी नहीं होगा, मैं आंख भी नहीं मारूंगा। इस चीज का मैं आपको पहले बता देता हूँ। अब मैं जो आपको प्रोडक्ट बता रहा हूँ बाबा का तीसरा प्रोडक्ट, वो देखिए, देखो दिव्य श्वास हरी, ये प्रोहाई, ये देखिए बाबा की प्रोडक्ट, ये देखो साहब बाबा ने उतार दिया मार्केट के अंदर। ये खांसी वाली सिरप है, काफी लंबे टाइम से आ रही है ये, लेकिन बाबा को इसके बारे में पता नहीं, पता है या नहीं पता, क्योंकि पता होता तो बाबा पीछे नहीं हटते और विदेशी कंपनियों के चौके छक्के पर कच्चे जो भी उनको उड़ाना है वो उड़ा के मानते। लेकिन ये प्रोडक्ट ऐसा है जिस भी डॉक्टर ने किसी पेशेंट को दी है, मैंने भी देखा है, रिजल्ट अच्छे हैं, काफी अच्छे हैं। जितनी भी मार्केट में आ रही है उनसे अच्छी दवा है मुझे लगता है, मैंने भी देखे। इसके अंदर जड़ी बूटियों की पूरी सेना उतार रखी है बाबा ने, खांसी से युद्ध लड़ने के लिए पूरी सेना तैयार करके बाबा ने इसके अंदर उतारी है। कौन सेनाओं में जो योद्धा है, जो जड़ी बूटियां हैं, उन योद्धाओं के मैं आपको नाम बता देता हूँ। छोटी कटेली, देखो भाई साहब, छोटी कटेली, काला वासा, सफेद वासा, दोनों वासा, दोनों भाइयों को मैदान में उतार दिया, काला वासा को और सफेद वासा को। और भैया तुलसी देसी, देखो तुलसी भी बाबा ने यहाँ लिखा है तुलसी देसी, क्योंकि युद्ध के मैदान में देसी तुलसी की बहुत जरूरत होती है। और दालचीनी, लौंग, सौंठ, धतूरा, ये देखो बाबा ने धतूरा भी मैदान में उतार दिया। धतूरा उतार दिया तो फिर घबराने की जरूरत ही नहीं है, खांसी बच के जाएगी कहाँ। और ये तेजपत, भांगरा, लिसोड़ा, अमलतास, मुलेठी, काली मिर्च, इस तरह की दवाइयां बाबा ने इसके अंदर डाल रखी है। और साथ में बाबा ने अपनी तरह इसके अंदर बहुत सारी मिठास भी डाल रखी है। अब मिठास डाल रखी है तो मैं उन पेशेंटों से हाथ जोड़ के निवेदन करता हूँ जिनको शुगर की प्रॉब्लम है, वो ये दवा ना ले। जिन्हें है शुगर की प्रॉब्लम नहीं है, वो 2-2 ढक्कन सुबह शाम इसको घटक जाइए। घटकने के बाद में अंदर जो खांसी बैठी है उससे युद्ध लड़ने के लिए जड़ी बूटियों की पूरी फौज उतर जाएगी और उसको पूरी तरीके से घेर लेगी खांसी को और समाप्त कर देगी। काफी अच्छे इसके रिजल्ट है, चारों तरफ से घेर लेगी खांसी को और उसे समाप्त कर देगी। आपके शरीर के अंदर खांसी मचा रही है क्रांति, तो आपको ये दवा लेनी है, उस खांसी की क्रांति को ये समाप्त कर देगी। काफी अच्छे इसके रिजल्ट है, काफी डॉक्टरों ये देते हैं, उनको सबको इसके रिजल्ट अच्छे लगे। बहुत से डॉक्टरों ने मुझे बताया है और मैं भी देखा हूँ, तो मुझे भी इसके काफी अच्छे रिजल्ट मिले हैं। तो ये बाबा के 3 प्रोडक्ट है, और भी कोई प्रोडक्ट हमारे को अच्छा लगेगा तो हम बताएंगे, लेकिन जो अच्छा लगेगा उसी के बारे में बात करेंगे। स्वदेशी हो, विदेशी हो, कोई सा भी प्रोडक्ट हो, जो अच्छा होगा उसी के बारे में बात करेंगे। क्योंकि ना तो हम विदेशी डेकोरमबाजी में पढ़ेंगे, ना स्वदेशी के चक्रों में पढ़ेंगे। जो चीज़ अच्छी होगी, जिसकी अच्छी होगी उसी के बारे में बात करेंगे। जिसके भंडारे में जो चीज़ अच्छी होगी उसी को निकाल के लाएंगे, उसी के बारे में बात करेंगे। हर किसी के बारे में हम बात नहीं करेंगे। और जो बाबा के भंडारे में से जो मुझे अच्छे लगे हैं वो ये 3 प्रोडक्ट है। नंबर 1 फेस वॉश आज के टाइम में जो मुझे लगता है वो सौंदर्य फेस वॉश है, आप लेके देखना, आपको भी काफ़ी अच्छे इसके रिजल्ट मिलेंगे। सेकंड नंबर पे ये है गुलाब की सी खुशबू चाहते हो आप चेहरे पे, तो आप इसे लगाएं। खांसी के लिए आपको ये वाली दवा लेनी है, दिव्य श्वास हरी बाबा की। तो ये दवाइयाँ आप काम में लीजिए, आप लेके देखिए, आपको काफ़ी अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। और इसी तरीके में वीडियो आपके लिए लेके आता रहूँगा। और भी काफ़ी कंपनियाँ, जैसे मैं शास्त्रोग योग के बारे में बताता हूँ, तो शास्त्रों योगों में क्या होता है, आप कोई सी भी दवा काम में ले सकते हो। सारी दवाइयों को जो बनाने का तरीका होता है वो एक जैसा होता है, डाबर की हो, वेदनाथ की हो, पतंजलि की हो। लेकिन कई बार क्या होता है, कुछ डॉक्टर सिर्फ शास्त्रोक्त दवाइयाँ एक ही लेने के लिए लिखते हैं। जैसे किसी ने आपको लिख दिया मार आसनादि गुगर, आपको सुबह शाम 1 टेबलेट लेनी है, तो उस कंडीशन में आपको जिस कंपनी की टैबलेट लेनी है वो है धूत पापेश्वरी कंपनी। ये बॉम्बे की कंपनी है, आपने नाम सुना हो या नहीं सुना हो, काफ़ी पुरानी ट्रस्टेबल कंपनी है।
काफ़ी अच्छी ये दवाई बनाती है, शास्त्रोक्त दवाइयाँ काफ़ी अच्छी ये बनाती है। इनके इस दवा के रिजल्ट और कंपनियां जो बनाती है शास्त्रोक्त उनसे अच्छे रिजल्ट आते हैं, लेकिन इसकी दवाइयाँ जो होती है वो काफ़ी महंगी होती है, इसलिए हम योग में वो बताते नहीं है। क्योंकि योग में अगर वो दवाइयाँ काम में लोगे तो वो काफ़ी महंगा योग हो जाएगा, और योग में काफ़ी जब दवाइयाँ मिलाते हैं तो वो वैसे ही बहुत अच्छा काम कर जाती है। तो इसलिए उस दवा की ज़रूरत शास्त्रोक्त योग में जब बनाते हो तो उसमें काम में ना लो। जब हम आपके वहाँ पे जो भी कंपनी हो, डाबर, वेदनाथ, पतंजलि, कालेडा, जो भी XYZ जो भी हो, उसकी आप शास्त्रोक्त योग में जब मिश्रण करके दवाइयाँ लेते हो तो आप लो। लेकिन कोई शास्त्रोक्त दवाइयाँ आपको एक एक लिखता है तो आप दूध पापेश्वरी की लेना, आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा और काफ़ी अच्छा उसका वो काम करती है दवाइयाँ। और मैंने आज जो आपको जानकारी दी, अगर ये आपको अच्छी लगी है और जो थोड़े मजाक अंदाज में हमने वीडियो बनाया है, इसे कोई गलत वे में मत लेना, क्योंकि बाबा ने आयुर्वेद के लिए काफ़ी अच्छा काम किया है, काफ़ी अच्छे उनके प्रोडक्ट भी है। तो ऐसा तो है नहीं कि हर कंपनी के सारे प्रोडक्ट अच्छे होते हैं, कुछ अच्छे होते हैं, कुछ नहीं होते, कुछ कम अच्छे होते हैं, लेकिन जो ज़्यादा अच्छे होते हैं उनके बारे में बात करते हैं। और भी कंपनियों के जैसे झंडू कंपनी है, अब झंडू कंपनी का जो बाम आता है झंडू बाम, आज भी हम जो भी बाम खरीदते हैं झंडू बाम के खरीदते हैं, जैसे दूसरी कंपनी का भी खरीदे। अब झंडू बाम को लगा के आपको पता है मुन्नी तक भी बदनाम हो गई थी, इतना फेमस बाम है झंडू बाम। अब उस झंडू बाम का जो झंडू बाम बिकता है वो सबसे ज्यादा बिकता है, आज भी वो नंबर 1 बाम है। इसलिए हर कंपनी का कुछ ना कुछ प्रोडक्ट अच्छा, इतना अच्छा काम करते हैं, उसी के नाम से कंपनी को जाना जाता है। तो बाबा के भी आने वाले टाइम में मुझे लगता है ये प्रोडक्ट बहुत अच्छा काम करेंगे। अभी ये जमीनी स्तर से जब बात जाती है तो वो ज्यादा अच्छा काम करते हैं, ऐड करके आप प्रचार कर रहे हो वो एक अलग चीज है, लेकिन जो हकीकत में जमीनी स्तर से जाके जब पता चलती है ये काम कर रही है और बाबा को जब ये पता चल जाएगा तो बाबा विदेशी कंपनियों के चौके छक्के पर कच्चे उठाने में बिल्कुल भी पीछे नहीं हटेंगे और उनको मैदान से हटा देंगे। जब उन्हें पता चल जाएगा उनकी खांसी की जो ये सिरप आ रही है वो बहुत जबरदस्त काम कर रही है, बहुत अच्छे इसके रिजल्ट है, ये उनके फेस वॉश है, सस्ते, सुंदर, टिकाऊ। अगर आप चाहते हो सस्ते मिले, सुंदर मिले, टिकाऊ मिले, सब खूबियां इनके फेस वॉश में। इतने सस्ते मैंने नहीं देखा, इतना सस्ता कोई फेस वॉश दे देगा, और इतने अच्छे रिजल्ट भी है इनके। 50 रुपए से 150 रुपए तक की रेंज में जितने फेस वॉश आते हैं उनमें सबसे अच्छे रिजल्ट है इनके दोनों फेस। तो आप ये लेके देखिए, काफ़ी अच्छे रिजल्ट है। और हमको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, सब्सक्राइब कर देना, और कमेंट भी करना चाहो तो कर देना। और रेड कलर का जो बटन है उसे दबा दीजिए, मुझे सब्सक्राइब कीजिए। उसके बाद में एक बेल आइकन का बटन आएगा काला काला सा, उसे भी दबा दीजिए। उसको दबाने से आपको फायदा क्या होगा, मैं जो भी वीडियो डालूंगा उसका मैसेज आपके पास आ जाएगा, फिर आपको पता चल जाएगा मैंने आज कोई वीडियो डाला है और आप देख लोगे। अगर अगर मेरे वीडियो आपको अच्छे लगते हैं, मेरा चैनल अच्छा लगता है, तो आप मेरे चैनल से जुड़ने के लिए सब्सक्राइब कर दीजिए। ऐसे ही जानकारी आयुर्वेद की, होम्योपैथी की, घरेलू उपचार या कोई पेटेंट प्रोडक्ट की मैं जानकारी आपको देता रहूँगा, और इसी तरह का वीडियो फिर मैं आपके लिए लेके आऊँगा। जल्द आपसे मिलते हैं, नमस्कार। फिर मिलते हैं ऐसे किसी नए वीडियो के साथ, नमस्कार।